Anybody having any doubt? Pushkar, कोणाकडे नंबर असेल तर त्याला जरा जागा करा. आलेल ना पहिल्या लेक्चर मध्ये. सो नाउ वी आर स्टार्टिंग विथ IUPAC नॉमेनक्लेचर. IUPAC nomenclature of carboxylic acid. Yesterday we discussed nomenclature of IUPAC nomenclature of what? Hello? Aldehydes. हम लोगों ने किया था. Carboxylic acid, RCOOH. In IUPAC, it is called as alkanoic acid. Alkanoic acid. Okay. Alkanoic acid. So if I say HCOOH, even if there is no alkyl group, it is called as aliphatic acid. So one carbon is present. It is called as methanoic acid. Remember this thing. If I write CH3, COOH, this is called as ethanoic acid. Then we have CH3, CH2, COOH. It should be what? Propanoic acid. Can you see this? Propanoic. People always get confused with propionic and propanoic. Whenever you talk about IUPAC name, it should be derivatives of alkane. It should be derivatives of alkane. CH3, CH2, CH2, COOH. This is called as butanoic acid. Then we have CH3, CH, CH3. COOH. This is number one carbon, number two carbon, number three carbon. Second carbon, there is a methyl group. Hence the name is 2-methyne, and the longest continuous carbon chain, propanoic acid. Okay. Now, if I say CH3, CHOH, COOH. So it is, the name is 2-hydroxy propanoic acid. 2-hydroxypropanoic acid, and it has a famous name, that is lactic acid, common name, lactic acid. Okay, lactic acid, pata hai na kis mein hota hai, milk. Let us consider we have a structure like this way. So 1, 2, and 3. So this is 2-hydroxy. Ab yahan pe do COH aaya na. Therefore, I should write propane. It will E pura rahega. Dioic acid. E likhna hai apne. Dioic acid. Because this dioic ka D is not starting with vowel. Okay. Now this is the structure of famous citric acid. Citric acid. Okay. Next structure.
CH2 four times COOH. Now this is the short form. This is nothing but here COOH. I should write COOH. 1, 2, 3, 4, 5, 6. It is called as hexane dioic acid. Please note down everything. Okay, done everybody. चलो अभी ना कुछ exceptions देखते हैं. मतलब you know aldehydes में और carboxylic acid में मैंने और एक suffix बताया. अगर तुम लोगों को याद है तो यहाँ पे मेजॉरिटी ऑफ द टाइम हम लोग सफिक्स यूज करते हैं ऑइक एसिड. नाउ दीज आर द सिचुएशन वेयर वी आर यूजिंग द सफिक्स कार्बल्डिहाइड और कार्बोक्सिलिक एसिड. आईयूपीएसी नेम, आईयूपीएसी नेम वे फॉर ऑफ
aldehydes and carboxylic acids. With different suffix. With different suffix. Okay. So let us take this example. So just pay attention. अभी इसमें टोटल सिक्स कार्बन है, 1, 2, 3, 4, 5 और 6. ओके, तो मैं इसको साइक्लोहेक्सेनॉल बोल सकता हूं. बट याद रखना, व्हेन आई से साइक्लोहेक्स, इसका मतलब छह के छह कार्बन रिंग में होने चाहिए. बट यहां पे ये वाला जो कार्बन है वो रिंग का पार्ट नहीं है. इट इज आउट. समझ में आ रहा है? तो इसका मतलब मैं इसको साइक्लोपेंटेनॉल अगर मैं बोलूं तो ये कार्बन को मैं एक्सक्लूड कर रहा हूं. तो ये कंफ्यूजन अवॉइड करने के लिए आईयूपीएसी सजेस्टेड दैट एक काम करो ना, ये क्या है, साइक्लोपेंटेन है ना, 1, 2, 3, 4, 5. सो आई विल राइट साइक्लोपेंटेन मैं लिखूंगा, और इसके लिए सफिक्स यूज करो कार्बाल्डिहाइड. कार्बाल्डिहाइड साइक्लोपेंटेन कार्बाल्डिहाइड. सो कार्बाल्डिहाइड इज फॉर CHO. और एक देखो एग्जांपल. नाउ लेट अस प्लीज पे अटेंशन ना, ये बहुत अलग है कॉन्सेप्ट. सेम सिनेरियो ना, तो इसके लिए मैं लिखूंगा साइक्लोहेक्सेन कार्बोक्सिलिक एसिड. कार्बोक्सिलिक एसिड, तो कार्बोक्सिलिक एसिड इज फॉर व्हाट, COH ग्रुप. ठीक है, अभी ये देखो, ऐसा है, समझो ऐसा है. यहाँ पे CL लिखता हूँ, यहाँ पे BR. तो नंबर वन गोज टू दिस कार्बन बिकॉज COH ग्रुप इज व्हाट, प्राइमरी ग्रुप. अभी नंबर टू किधर जाएगा, नेक्स्ट फंक्शनल ग्रुप कार्बन. व्हाट इज दैट, 2, 3, 4 एंड 5. वेल राइटिंग वी विल यूज अल्फाबेटिकल ऑर्डर. ये बाकी सब क्या रहेंगे, प्रीफिक्सेस. सो क्या होगा, 4-bromo, देन नाम लिखते समय अल्फाबेटिकल ऑर्डर, 2-chloro साइक्लोपेंटेन कार्बोक्सिलिक एसिड. ओके, भी थोड़ा इधर देखो, ये थोड़ा अलग स्ट्रक्चर है जो बता रहा हूं, ध्यान से देखना. CHO, सॉरी ये CHO हो गया, देन CH2, CH, CHO, CH2, CHO. तो इस केस में सर ये लॉन्गेस्ट कंटिन्यूअस कार्बन चेन है, एग्रीड. बट एट द सेम टाइम ये भी तो लॉन्गेस्ट कंटिन्यूअस कार्बन चेन है, ये भी तो है. तो व्हाट आईयूपीएसी से कि थोड़ा वियर्ड नाम है, वियर्ड. उन्होंने ये बोला सब अगर ऑल द एल्डिहाइड ग्रुप्स आर प्रेजेंट तो वो सबको एक्सक्लूड कर दो, और अदर देन जो भी कुछ रहेगा उसको ऐसे मार्क करो, एंड यू टेक दैट एज अ पैरेंट एल्केन. मतलब ये प्रोपेन है, प्रोपेन, और इसको नंबर करो 1, 2, 3. तो हो जाएगा 1, 2, 3 ट्राई कार्बाल्डिहाइड. कार्बाल्डिहाइड ये थोड़ा वियर्ड नाम है, डोंट वरी, अपने सिलेबस में वो है नहीं. सो ये 12th स्टैंडर्ड में आएगा अगर आया तो. फिलहाल बाकी सब नाम लिख लो.
चलो डन हो गया। ओके अमी, सो अंडरस्टूड। ये थोड़ा एक्सेप्शनल नोमेनक्लेचर था। जो दो लोग एब्सेंट है प्लीज जरा उनको कांटेक्ट करो, कांटेक्ट दोस पीपल। कोई तो दो लोग एब्सेंट है, तुम लोग के आजू बाजू वाले रहेंगे तो उनको कांटेक्ट करो। चलो नेक्स्ट वन देखो। अभी नेक्स्ट कंसेप्ट है आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर। आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर ऑफ एस्टर। अभी इसमें याद रखना जो आर सी ओ ओ आर डैश इरेस्पेक्टिव ऑफ द अल्फाबेटिकल ऑर्डर, इरेस्पेक्टिव ऑफ द अदर अल्काइल ग्रुप, ऑलवेज राइट फर्स्ट नेम ऑफ अल्काइल ग्रुप विच इज डायरेक्टली अटैच टू ऑक्सीजन। ये हो जाएगा अल्काइल और ये हो जाएगा अल्केनोएट। अल्काइल ओके, सो आई विल राइट, ये देखो एच सी ओ ओ सी एच थ्री। तो पहले किसका नाम लिखेंगे हम लोग, मिथाइल का, मिथाइल। और ये एक कार्बन है ना, तो इसलिए इसका नाम क्या हो गया, मिथेनोएट। मिथाइल मिथेनोएट एक कार्बन है, मतलब ये मिथाइल इसके लिए और मिथेनोएट इसके लिए, समझ में आ रहा है। मिथेनोएट और मिथाइल किसके लिए, इसके सी एच थ्री सी ओ ओ सी टू एच फाइव। इथाइल, इथाइल इज फॉर दिस। और ये क्या है, दो कार्बन है, सो व्हाट शुड बी द नेम, इथेनोएट। इथाइल इथेनोएट, इज दैट क्लियर। सी एच थ्री सी एच सी एच थ्री सी ओ ओ सी एच सी एच थ्री एंड सी एच थ्री। अभी इसको कैसे करेंगे, इसका दो तरीके से नाम लिख सकते हैं। एक है आइसोप्रोपाइल, आइसोप्रोपाइल, उसके बाद नंबर वन, नंबर टू, नंबर थ्री, टू मिथाइल प्रोपेनोइड, आइसोप्रोपाइल टू मिथाइल प्रोपेनोइड। ठीक है, दूसरा परफेक्ट आईयूपीएसी नेम अगर लिखना है तो यू नो दिस इज आल्सो साइड चेन ना, तो ये नंबर वन, इसमें लॉन्गेस्ट कंटिन्यूअस चेन सेलेक्ट करेंगे, तो ये कौन सा ग्रुप है, इथाइल, जिसके फर्स्ट कार्बन को कौन सा ग्रुप अटैच्ड है, मिथाइल। तो मैं क्या लिखूंगा, इसको ब्रैकेट में लिखना है, मिथाइल, सॉरी वन मिथाइल, वन मिथाइल इथाइल। ये कौन सा ग्रुप हो गया जो डायरेक्टली ऑक्सीजन को अटैच्ड है, उसके बाद पैरेंट चेन को अटैच्ड है वो टू मिथाइल प्रोपेनोइड। ये क्लियर हो गया, समझ में आया, एनीबॉडी हैविंग एनी डाउट, ये तुम लोग करके बताओगे। चलो डो दिस, सी एच थ्री सी सी एच थ्री सी टू एच फाइव सी ओ ओ सी एच टू सी एच सी एच थ्री सी एच। चलो मुझे करके बता, नाम अपना चैट बॉक्स में डाल देना।
जानवी चुकलाय जरा चेक कर तुझं. सोम तुझी लॉन्गेस्ट कंटिन्यूअस चेन चुकली आहे. ईशान तुझं पण चुकलंय बघ. See the names now. Okay, now I'll tell you the name. All of you just pay attention. देखो अपना ये continuous chain नहीं है, because ये oxygen आ गया देखो बीच में, है ना? नहीं अथर्व, ये बीच में oxygen आया ना, तो ये continuous नहीं है. ये कैसा लिखते हैं हम लोग? Are we right? This way right, like this way ना? एस्टर कैसे होता है? सी डबल बॉन्ड ओ ओ, और मुझे लॉन्गेस्ट कंटिन्यूअस कार्बन चेन चाहिए, तो सी ओ ओ ये एस्टर हो गया, है ना? तो अपना जो नंबरिंग चालू होगा, दैट नंबरिंग शुड स्टार्ट फ्रॉम योर 1 2 3 4, चार कार्बन है यहाँ पे, है ना? दिस इज माय लॉन्गेस्ट कंटिन्यूअस कार्बन चेन. तो ये हो गया 2-2 डायमिथाइल. नाउ आई हैव टू राइट द name of this alkyl group. तो ये क्या? 1, 2 and 3. So first of all, name of alkyl group directly attached to oxygen. तो क्या होगा? तो वो होगा bracket में 2-methyl. और कितने बचे? 2-methyl, because of this 2-methyl. 1, 2, 3. क्या ये? Propyl.
2-methyl propyl. उसके बाद 1, 2, 3, 4 सेकेंड कार्बन पे 2.2 डाइमिथाइल और 4 कार्बन विद कार्बोक्सिलिक एसिड ब्यूटेनोए. अंडरस्टूड द मिस्टेक? वेर यू मेड अ मिस्टेक? समझ में आया? अम्मी का लॉन्गेस्ट कंटिन्यूस चेन गलत हो गया. हेक्सेनोएट नहीं रे बाबा ईशान. यस, समझ में आया सबको? ईशान समझ लो. प्रतीक केलका, विराज, गुड मॉर्निंग विराज. विधि, योगिता. Yes, understood. तो ये हो गया एस्टर का नॉमेनक्लेचर. ओके, लेट अस टेक फ्यू मोर एग्जांपल्स. हाँ, अभी मैं बता रहा हूं IUPAC नॉमेनक्लेचर. नाइट्राइल अमाइड अनहाइड्राइड ओके एसिड क्लोराइड. एक सब साथ में ले रहा हूं मैं. ओके, सो फर्स्ट इज CH3Cl. So this is called the nitrile group. Nitrile मतलब CN. Amide मतलब CONH2, है ना? Anhydride मतलब OC double. Anhydride मतलब C double bond O, OC double bond O. और acid chloride मतलब C double bond OCl. तो इसमें कितने कार्बन है? 2 कार्बन है. Hence the name is ethane. और यहाँ पे सफिक्स यूज करेंगे नाइट्राइड. इसका दूसरा नाम है एसिटोनाइट्राइड. ये कॉमन नेम है एसिटोनाइट्राइड. सेकंड एग्जांपल देखो CH3 CN HCOO. समझो ऐसा है. अभी यहाँ पे 2 फंक्शनल ग्रुप है ना, तो पहला प्रेफरेंस जाएगा कार्बोक्सिलिक एसिड को. नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3, नंबर 4. पहला प्रेफरेंस आएगा मतलब प्रीफिक्स में नहीं आएगा वो. अभी CN क्या होगा? प्रीफिक्स होगा साइनो. जब ये प्रीफिक्स होता है तो साइनो और ये मिथाइल. इज द नेम इज व्हाट? 2-साइनो. Two cyano, 3-methyl butanoic acid. ठीक है, कुछ लोग बोल रहे होंगे सर वो स्ट्रक्चर से ज्यादा बड़े नाम है. हाँ, इट इज करेक्ट. थर्ड वन ये देखो HC double bond ONH2. दिस इज अमाइड. कितने कार्बन है? 1 कार्बन. सो मीथेन अमाइड. मीथेन अमाइड इसका कॉमन नेम है फॉर्मामाइड. ठीक है, फोर्थ स्ट्रक्चर देखो CH3 C double bond O NH CH3. अभी यहाँ पे देखना, यहाँ पे नाइट्रोजन है तो लॉन्गेस्ट कंटिन्यूस चेन ये नहीं है. तो पहले हम लोग लिखेंगे जो मिथाइल ग्रुप नाइट्रोजन को अटैच्ड है उसको पहले लिखेंगे. ओके, कैसे? कैपिटल एन मतलब अल्काइल ग्रुप डायरेक्टली अटैच्ड टू नाइट्रोजन.
तो हो जाएगा एनिथाइन। उसके बाद ध्यान से देखना CONH में अमाइड हो गया, कितने कार्बन है, दो कार्बन है, सो एनमिथाइन इथेनामाइड, एनमिथाइन इथेनामाइड। आगे देखो CH3 C double bond O N CH3 and CH3। अभी ये देखो ये longest continuous carbon chain है। अभी यहाँ पे याद रखना तीन methyl है, methyl, methyl और methyl. Do not write trimethyl because these two methyl are not the part of carbon chain, तो उसके लिए अलग नाम है N comma N, दो बार आया इसलिए dimethyl। उसके बाद नंबर वन, नंबर टू, नंबर थ्री, ये क्या है मीथाइल, इसलिए यहाँ पे होगा टू मीथाइल। डू नॉट ट्राई टू बाय हार्ट दिस, ये क्या होगा प्रोपेनामाइड। तुम लोग बता इसको ओवर, मतलब अगर समझो नॉमेनक्लेचर भी परफेक्ट होना है तो मेथड क्या है। कल परसों मुझे लगता है फिर भी कुछ लोगों ने ना मेरे को, विराज ने मेरे को आंसर नहीं भेजा, होमवर्क नहीं भेजा। नील यू हैवंट सेंड मी द होमवर्क, प्रतीक यू हैवंट सेंड मी द होमवर्क, संस्कार यू हैवंट सेंड मी द होमवर्क, पाटिल होमवर्क सेंड केला तुम्ही, पाटिल पंडलस्कर हेलो पाटिल, ओ पाटिल आर्या होमवर्क सेंड केला, अथर्व राऊत होमवर्क सेंड केला, राऊत यस सर, का रे बाबा अथर्व तू अभ्यास नाही करत, जरा बाबा ने मला फोन करायला सांग तुझ्या, मला बोलावं लागणार बाबा बरोबर, कारण तू काही अभ्यास नाही करत आहेस, तू कधीच होमवर्क करत नाहीस, तुझा होमवर्क नेहमी इनकम्प्लीट असतो, एवढा काय बिझी असतोस तू, छवी होमवर्क, ईशान जोशी होमवर्क और केला सेंड केला ना, मैंने भी सेंड किया था, जानवी ने पाठवला, मुदी ने पाठवला, मेधा ने पाठवला, मृणाली पाठवला होमवर्क, ओ सर पाठवलेला, मृणमयी ने पाठवला, नील होमवर्क नहीं आया नील। सो मैं ये बताना चाहता हूं कि कैसे ये होमवर्क करना है, ध्यान से सुनो व्हाट आई एम एक्सपेक्टिंग फ्रॉम यू। अभी जो लास्ट एग्जाम्पल्स हम लोगों ने करवाए थे वो भी और आज के भी, पहले ना स्ट्रक्चर्स लिख लो, जितने भी स्ट्रक्चर्स है ना उतने लिखो, बता रहा ध्यान से सुनना। अच्छा अगर तुम लोग को सबके एक साथ नहीं करने तो अल्केन के जितने भी स्ट्रक्चर्स है वो पहले लिखो, बुक बंद कर देना एंड नाउ राइट, ट्राई टू राइट द आंसर, क्रॉस चेक द आंसर, जो गलत है वो क्यों गलत है वो देखो एंड प्रैक्टिस इट अगेन, अगेन यू राइट विदाउट सीइंग एंड चेक वेदर यू आर गेटिंग इट करेक्ट और नॉट। ऐसे मतलब देखो जब मैं बोलता हूं ना हाँ मुझे ये सब करके चाहिए, इसका मतलब उसके पीछे होमवर्क इज फॉर यू, इट इज नॉट फॉर मी, मुझे आता है नॉमेनक्लेचर, मेरे सर पे मारने के लिए वो नहीं है, होमवर्क इसलिए है सो दैट यू कैन डेवलप द अंडरस्टैंडिंग। मतलब ऐसा होगा ना करते करते सर ये बार बार मैं करता हूं ये मेरा गलत ही आता है, क्यों गलत आता है आप सर समझाओ मुझे इसको वापस एक बार, यू अंडरस्टैंड दिस इज द नीड। मतलब ये ऐसे क्वेरी जनरेट होती है होमवर्क में। हम लोगों ने क्या किया लास्ट टाइम होमवर्क, जेरॉक्स मार के सर को भेज दिया, मतलब कॉपी मार के सर को भेज दिया, सर को क्या पता चलने वाला है, मुझे बराबर पता चलता है किसने कॉपी मारा है उस किसने खुद से किया है। अगेन आई एम टेलिंग यू होमवर्क इज फॉर यू, इट इज नॉट फॉर मी, यू हैव टू डेवलप
understanding, knowing by doing the homework. See, this is a technology which I'm providing you. Now what, sir? इसमें क्या technology? इसमें और क्या machine है? Machine है ना? दिमाग, pen, paper. मतलब उससे क्या होगा? Exam के time जो तुम लोग extra efforts डालने वाले हो, वो मैंने eliminate कर दिया इधर. आज तुम लोग अगर एक घंटा हर रोज उसके लिए डिवोट कर रहे हो, एग्जाम के टाइम तुम लोगों के ऊपर बर्डन नहीं होगा. ऐसे मतलब ये एक्चुअली देखा जाए तो बहुत सिंपल टॉपिक है, बट ये आएगा ओनली बाय मियर अंडरस्टैंडिंग. मतलब मैंने दो बार उसको ट्राई किया सर, दोनों बार मेरा गलत आया. इसका मतलब ये पार्ट मुझे समझा नहीं है. बहुत सारे लोगों को ये समझ में ही नहीं आता व्हाट आई अंडरस्टूड व्हाट आई हैवंट अंडरस्टूड. उनके हिसाब से सर ये रट्टा नहीं हो रहा है, मतलब सर मुझे नहीं समझ. ऐसा नहीं है. जो क्वेश्चन हम लोग क्लास में करते हैं, पता है ना, तिथि सर बोलते हैं कि तुम लोगों को वो प्रॉब्लम्स तीन बार तो कम से कम लिखने हैं, सॉल्व करने हैं खुद से, तब जाके वो चीजें डेवलप होती है. यू अंडरस्टैंड? और इससे ना अपना काम कम हो जाता है. तुम लोग मैं एक बता दूं तुम लोगों को, अमाइड, अमाइड हो गया, अनहाइड्राइड. देखो एक्चुअली अनहाइड्राइड बनता कैसे है, देखो ध्यान से देखो. CH3 C डबल बॉन्ड O OH, ये क्या है? इथेनॉइक एसिड. CH3 C डबल बॉन्ड O OH, ये क्या है? इथेनॉइक एसिड. इसमें से अगर वाटर मैंने निकाल दिया तो क्या स्ट्रक्चर मिल रहा है? CH3 C डबल बॉन्ड O O C डबल बॉन्ड O CH3, इसलिए इसका नाम है इथेनॉइक अनहाइड्राइड. इथेनॉइक अनहाइड्राइड HC डबल बॉन्ड O, OC डबल बॉन्ड OH. मतलब एक को हाइड करो तो अपने आप हम लोग का एसिड मिल जाए, तो ये क्या होगा? मिथेनॉइक अनहाइड्राइड. ठीक है. CH3 C डबल बॉन्ड O, O C डबल बॉन्ड O CH2 CH3. अब यहाँ पे दो अलग अलग एसिड है तो अरेंज अल्फाबेटिकल ऑर्डर, मतलब इथेनॉइक प्रोपेनॉइक अनहाइड्राइड. ठीक है. अभी एसिड क्लोराइड देखो, CH3 C डबल बॉन्ड OCl इथेनॉइल क्लोराइड. ओके, उसके बाद CH3 CH2 C डबल बॉन्ड OCl, ये क्या होगा? प्रोपेनॉइल क्लोराइड. लिख लो.
ओके अथर्व So done, everybody. So here we finished the IUPAC nomenclature. Majority of the compound ka, aromatic ka bacha hai. That also we have to discuss. Wait some time, I'll tell you. IUPAC nomenclature for organic chemistry. IUPAC apna iska aromatic compound ka bhi dekhte hai. Okay. So studying IUPAC nomenclature of substituted benzene. IUPAC nomenclature of substituted benzene. उसमें है first mono substituted benzene. Mono substituted benzene. The IUPAC name of monosubstituted benzene is obtained by placing the name of substituent as prefix to the parent chelator, which is benzene. For example, some monosubstituted benzene have a trivial name, which may show no resemblance with the name of the attachment substituent. So, कुछ ऐसे नाम है और the common name written in the bracket are कुछ names जैसे which are accepted by IUPAC also. Okay. So, I am giving you few names now. Just pay attention. ये देखो. ये है benzene. Either तुम लोग ऐसे गोला डालो or I can also write alternate double bond. ऐसे
बट दोनों साथ में नहीं, और गोला जरूरी है, और याद रखना, और ऐसे, मतलब ये तीन स्ट्रक्चर बेंजीन के, कोई भी एक स्ट्रक्चर तुम लोग लिख सकते हो, ओके, तीनों भी स्ट्रक्चर बेंजीन के ही है. सो व्हेन आई से, सो यू प्रैक्टिस दिस ओनली, इसको बोलते हैं क्लोरोबेंजीन, क्योंकि क्लोरीन अटैच्ड है, ओके. आफ्टर दैट NO2, this is called as nitrobenzene. Okay, उसके बाद we have C2H5, ethyl benzene. Okay, उसके बाद CH3. इसका नाम मैं बाद में बना, पहले तो फिलहाल हम लोग CH3 and CH3. दिस इज टर्ट ब्यूटाइल बेंजीन, टर्शरी ब्यूटाइल बेंजीन, ओके. देन we have this structure, very simple name, I. So this is called as iodobenzene. Iodobenzene. Then we have bromine, bromobenzene. ब्रोमोबेंजीन, ओके. और देखो, दिस इज कॉल्ड एज OCH3, मिथॉक्सीबेंजीन, ओके. इसका कॉमन नेम में ब्रैकेट में लिख रहा हूं, इसका कॉमन नेम है एनिसोल, ठीक है. उसके बाद If I write F over it, तो इसको बोलते हैं फ्लोरोबेंजीन, फ्लोरोबेंजीन, ठीक है. Now there are certain names which are trivial name but are accepted by IUPAC, okay. Trivial names which are accepted by IUPAC, which are accepted by IUPAC. So we have this. ध्यान से देखना, OH, इसको बोलते हैं फिनॉल, और एक्चुअल IUPAC नेम इसका है हाइड्रोक्सीबेंजीन. क्या बोलेंगे इसको, एक्चुअल IUPAC नेम क्या होगा, ये ट्रिवियल नेम है. एक काम करता मैं, जो ऊपर फॉलो किया वही लिखता हूं मैं. IUPAC नेम इसका है हाइड्रोक्सीबेंजीन, हाइड्रोक्सीबेंजीन. Then we have CH3 यहाँ पे आया, methyl benzene. Then we have NH2 यहाँ पे आया, इसका नाम है amino benzene. Okay. Now, so these are the two names where the common name and IUPAC name is same. One is CHO,
This is called the benzaldehyde. Benzaldehyde. And suppose we have COOH. This is called the benzoic acid. Okay. अभी देखो आईयूपीएसी नेम, इसका आईयूपीएसी नेम, सॉरी कॉमन नेम है फिनॉल, विच वाज एक्सेप्टेड बाय आईयूपीएसी. इसका नाम है टॉलुइन, टॉलुइन. इसका नाम है एनिलीन, एनिलीन. प्लीज नोट डाउन एवरीथिंग. It is tertiary butyl, T-E-R-T, tert butyl benzene.
Now read this. क्या है? If okay, Brunmai. Bye. If the alkyl substituent is, watch the video, larger than the benzene ring. If the alkyl substituent is larger than benzene ring, that is seven or more carbon atom, the compound is named as a phenyl substituent of alkyl. Okay, for example, suppose we have a structure like this way. This is the structure. CH, CH3, CH2, CH2, CH, CH3, CH2, CH3. So see the longest continuous carbon chain. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 carbon atoms. So when it is more than 6, then you consider this as what? Substituent. And for the substituent, we use the term phenyl. So we call it phenyl. Numbering star. Baki rules same as that of the alkane. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7 is the name. Kya hoga iska naam? 2 alphabetical order mein. Pehle kaun aata hai? Methyl. So 5 methyl. Then what? 2 phenyl. Heptane. Okay. 5 methyl, 2 phenyl, heptane. Suppose it has 6 or less than 6 carbon atoms, like this way, CH3, CH, CH3 this way, or CH2, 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 CH3, suppose this way. So what should be the name? Iska naam pehle main bata deta hu. 1, 2, 3, 4, 5. So this is what? Pentyl benzene. Okay, iska naam kya hoga? Number 1, number 2. So ye apna kya ho gaya? Chain ho gaya. Is the name is methyl. Kaun sa? Number 1, 1 methyl. Ethyl. Bracket complete, benzene. Or iska dusra naam hai, or isopropyl benzene. Isopropyl benzene. Common nomenclature system mein isopropyl benzene ka naam hai. Ye hum log 12th standard mein padhenge. Cumene. Cumene. IUPAC nomenclature आना चाहिए. Common nomenclature aromatic compound के लिए तुम लोगों को याद रहना चाहिए. That's it. ठीक है? अच्छा. और एक रूल मैं बता देता हूँ यहाँ पे. Suppose benzene ring can be considered as a substituent when it is attached to the alkane with the functional group. मतलब अगर समझो साइड चेन वाला कार्बन, साइड चेन वाला ग्रुप है, लाइक दिस वे, समझो साइड चेन में फंक्शनल ग्रुप अटैच्ड है, देन बेंजीन रिंग कंसीडर एज व्हाट सब्स्टिट्यूएंट. एग्जांपल दे, सी द एग्जांपल, सपोज वी हैव अ सीएच टू, सीएच टू, CH2, COOH, and this is the benzene ring.
सो नंबर वन, नंबर टू, नंबर थ्री, नंबर फोर, इसका नाम होगा फोर फिनाइल ब्यूटेनोइक एसिड, फोर फिनाइल ब्यूटेनोइक एसिड। आगे देखो CH, CH3, CH2Cl। अब ये क्लोरीन साइड चेन में आया ना, सो वन टू थ्री क्लोरो और फिनाइल है, इसलिए अल्फाबेटिकल ऑर्डर में पहले आएगा टू क्लोरो, टू क्लोरो, टू फिनाइल प्रोपेन, टू क्लोरो टू फिनाइल प्रोपेन। अंडरस्टूड? ओके, ले लिखो, फिर और एग्जांपल देखते हैं हम लोग, है ना। ये सब अनएंडिंग प्रोसेस है एक्चुअली। नाउ समवेयर आई हैव टू रिस्ट्रिक्ट माय सेल्फ, देन वी विल गो फॉर द डाई सब्स्टिट्यूटेड मीन। देखो और एक दो एग्जांपल्स करते हैं हम लोग। Yes, Soham, I made a mistake over here. Please, I made a mistake. It should be one chloro. So, put a printing mistake over here. One chloro, two phenyl propane. Done? Aage jaye? Aur dekho. Few more examples. CH2OH. This is called the phenyl. सब्स्टिट्यूएंट, एक कार्बन और अल्कोहल, मिथेनॉल, फिनाइल मिथेनॉल। ये देखो, ये दूसरा एग्जांपल, सी डबल बॉन्ड ओ सी एच थ्री, क्या हो गए, फिनाइल इथेनोन, कीटोन है ना ये, इथेनोन। इसका दूसरा नाम है, कॉमन नेम है, एसिटोफिनोन। ठीक है, और देखो एग्जांपल, सो यहां पे ये वन,
ये टू प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप ओ एच है, ये नाइट्रो ग्रुप सब्स्टिट्यूएंट है, अभी ये भी फिनाइल हो गया, तो क्या होगा अल्फाबेट में पहले कौन आता है, वन फिनाइल टू नाइट्रो और प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप सफिक्स में आएगा इथेनॉल, ठीक है। देखो चलो नाउ लेट अस गो फॉर द डाई सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन। कॉमन नेम्स ऑफ थ्री पॉसिबल आइसोमर्स ऑफ डाई सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन, मैं बता रहा हूं कैसे होता है वो ध्यान से देखना। देखो समझो मैं डाई सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन के बारे में बात कर रहा हूं। सो दिस ग्रुप ओके, देन वी हैव, सो दिस इज गिवन नंबर वन, डिपेंडिंग अपॉन द अल्फाबेटिकल ऑर्डर प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप नंबरिंग वी कैन डू,
बट कॉमन नॉमेनक्लेचर में दिस पोजिशन इज कॉल्ड एज ऑर्थो पोजिशन. दिस पोजिशन इज कॉल्ड एज ऑर्थो पोजिशन. दिस पोजिशन इज कॉल्ड एज मेटा पोजिशन. This is also called as metaposition. And this position is called as paraposition. ortho, ortho, meta, meta, para, para. हम लोग दोनों नाम लिखेंगे. We'll write both the name. Just look at here. समझो मैंने लिखा है यहाँ पे क्लोरीन. तो ये क्लोरोबेंजीन. तो इसका नाम क्या होगा? IUPAC name होगा 1.2 डाइक्लोरोबेंजीन 1.2. इट्स वेरी सिंपल. IUPAC इज वेरी सिंपल. 1.2 डाइक्लोरोबेंजीन. ओके, कॉमन नोमेनक्लेचर में वी विल राइट ऑर्थो डाइक्लोरोबेंजीन. ऑर्थो डाइक्लोरोबेंजीन. इफ आई से ये सब चीजें ना बार बार हम लोग आगे जाके भी देखने वाले हैं. सो टेंशन मत. सर ये सब कैसे याद रहेगा? रहेगा, धीरे धीरे याद रहेगा. डोंट वरी. 1,3 डाइक्लोरोबेंजीन. ओके, तो ये क्या होगा? एम डाइक्लोरोबेंजीन. ओके, उसके बाद समझो मेरे पास अभी दो ग्रुप है. ये क्लोरीन है और एक आयोडीन है. तो जो अल्फाबेट में पहले आएगा उसको मेन ग्रुप करेंगे हम. बिकॉज़ बोथ आर सफिक्सेस ना. 1, 2, 3, 4 सही हो जाएगा. 4 आयोडो. अभी 1 क्लोरो लिखने की जरूरत नहीं. यू कैन डायरेक्टली से क्लोरोबेन और ऐसे पैरा आयोडो क्लोरोबेंजीन. ये कॉमन नेम है. ठीक है. सपोज
A compound is like this way, where we have a special name. जैसे यहाँ पे OH है और यहाँ पे NO2 है. Then this is considered number one, number two, number three. Three nitrophenol. ये special name हो गया. और M मतलब meta nitrophenol. So aniline हो सकता है, phenol हो सकता है, toluene हो सकता है, benzaldehyde हो सकता है, and so. Okay, that's it for today. आज हम लोग इतना ही करते हैं. ठीक है, तो एक छोटा सा पार्ट बचा है. I will show you in a textbook only. Trisubstituted benzene. मैंने बताया ना, अगर तुम लोग जितना डीप में जा सकते हो उतना डीप में इधर जा सकते हो, बट वी हैव दोस लिमिटेशंस. फॉर एग्जांपल ट्राई सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन, इफ मोर देन टू सब्स्टिट्यूएंट्स आर अटैच्ड टू द बेंजीन रिंग, नंबर्स आर यूज्ड टू इंडिकेट देयर रिलेटिव पोजीशन फॉलोइंग द अल्फाबेटिकल ऑर्डर एंड लोएस्ट लोकल रूल. सो लोएस्ट लोकल रूल है वही. सो जैसे यहाँ पे नंबर क्या, 1 2 3 4, 1 2 3 ट्राई ब्रोमो बेंजीन. यहाँ पे नंबर करेंगे हम लोग क्लोरीन को, 1 2 3 4, 2 4 डाइनाइट्रो, 1 chloro 2 4 डाइनाइट्रो बेंजीन एंड सो ऑन. तो ये एग्जांपल्स भी तुम लोग लिख लेना अपने होमवर्क में, एंड सेम वे जैसे मैंने बताया वैसे होमवर्क करना है. ड्रॉ द स्ट्रक्चर एंड ट्राई टू राइट आंसर बाय योरसेल्फ. ये मुझे कल तक सेंड करना, कल रात तक, क्योंकि आज बहुत ज्यादा क्वेश्चन हम लोगों ने सॉल्व किए हैं. ओके, यहाँ पे अपना नॉमेनक्लेचर ऑलमोस्ट खत्म हो गया. नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे टर्म आइसोमेरिज्म. ओके, डोंट रिमेन एब्सेंट फॉर दैट, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट. ओके, थैंक यू वेरी मच. दोज हैव अ डाउट स्टे विद मी, दोज डोंट हैव दे कैन लीव. बाय बाय. बाय सर, थैंक यू सर. बाय सर, थैंक यू सर.